ચોવીસ ના રોજ લેવાની છે તેમના મોડલ પેપરનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું અને તારીખ અઠ્યાવીસ નવ બે ના રોજ જે ઓરિજિનલ એકમ કસોટીનું સોલ્યુશન આપણી ચેનલ પર મૂકવામાં આવશે जमनी लिंक अपना व्हाट्सअप ग्रुप में आने व्हाट्सअप ग्रुप ने लिंक तमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिली जैसे तो शुरुआत करिए प्रश्न नंबर वन निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए जमना गुण पांच नंबर एक जंगल में शिकारी ने एक खाली जगह को देखा हिनी नंबर दो हमारा राग कैसा होना चाहिए सुहाना नंबर थ्री बिच्छू ने किसकी बात अनसुनी कर दी नन्हे की નંબર ચાર ખુશ ખુશ કોન રહેતે હે ફૂલ નંબર પાંચ અપના અંતર જલા કરોશન કરતા હે જગકો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ છ ની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક સોલ્યુશન અઠ્યાવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ હિન્દી વિષયના સોલ્યુશનને પીડીએફ આપણે એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે અને અહીં જે વોટ્સઅપ નંબર આપેલો છે વોટ્સઅપ નંબર પરથી પણ મળી જશે પ્રશ્ન નંબર બે कोष्ट में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए के फूलों को देखो कैसे खाल जगह रहते हैं खुश खुश नंबर बे सब लड़के अपने अपने खाल जगह जा सकते हैं घर नंबर त्र रमेश को बुखार था इसीलिए खाल जगह स्कूल न गया वह नंबर चार मीना और जैमिनी खाल जगह जा रही थी बाजार नंबर पाँच मैंने खाल को दलदल से बाहर निकाला पिछू नंबर छह शिकारी हिरनी को खाल ले गया अस्पताल प्रश्न नंबर त्रन सही वाक्य चुनकर कर पूरा वाक्य फिर से लिखे जमुना गुण त्रन नंबर एक कौए ने रोटी अपने पंजे से पकड़ ली क्योंकि वह लोमड़ी की चालाकी समझ गया था नंबर बी यह सारा संसार एक मानव लोक है नंबर तीन नन्हे ने बिच्छू को बचाया क्योंकि उसे बिच्छू पर दया आ गई थी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए गुण गुणपात नंबर एक शिकारी हिरनी का शिकार क्यों करना चाहता था शिकारी मांस के लिए हिरनी का शिकार करना चाहता था नंबर बे गोली मारने के बाद शिकारी ने क्या किया तो गोली मारने के बाद शिकारी हिरनी के समीप गया नंबर तरह नन्ही ने माँ के सामने क्या निश्चय किया नन्ही ने माँ के सामने यह निश्चय किया कि वह बिच्छू की गंदी आदत छुड़ा कर रहेगी नंबर चार दीपक झग को कैसे रोशन करता है दीपक अपने हृदय को जला जला कर जग को रोशन करता है नंबर पाँच फूलों से हमें क्या सीख मिलती है फूल हमेशा खुश रहते हैं आंधी और वर्षा को वे हंसते हंसते सहन कर लेते हैं उनसे हमें यह सीख मिलती है कि हम प्रत्येक स्थिति में खुश रहे कठिन से कठिन परिस्थितियों को हम हंसते हंसते सहन कर लें। प्रश्न नंबर पाँच शब्दों को अंकों में लिखिए जमुना गुण नंबर एक उन्तासी नंबर बे चौहत्तर नंबर त्रन उनसठ પ્રશ્ન નંબર છ નીચે ચિત્રકો વર્ણન શબ્દો ગુણ તહીં વર્ણન કરી અને આપેલું છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે